हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है प्रणव ब्लॉग्स चैनल पर और मैं हूं आपका दोस्त प्रणव। तो चलिए आज कुछ टेक्निकल वीडियो होने वाला है जिसके बारे में हम आपको बताएंगे कि रैम को कैसे अपग्रेड करना चाहिए। तो पहले हम दिखा देते हैं, मेरा ये लैपटॉप का स्क्रीन है जो अभी हम दिखा रहे हैं। देखिए लैपटॉप का स्क्रीन में अभी लैपटॉप में मेरा 2 GB का रैम है। देखिए मैं अगर दिखाऊं अभी लैपटॉप में मेरा प्रॉपर्टीज़ में जाऊं अगर, तो देख सकते हैं आप यहाँ पे 2 GB का इंस्टॉल रैम है, 2 GB। तो यही 2 GB को मैं 6 GB में कन्वर्ट करने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे कन्वर्ट करेंगे उस 6 GB को। तो हम ये कंप्यूटर का पहले शट डाउन कर लेते हैं। शट डाउन हो गया मेरा लैपटॉप। अब हम करेंगे इस पे रैम को इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, मेरा ये सैमसंग का रैम है। मैं 4 GB का रैम इस पे इंस्टॉल करने वाला हूँ और टोटल में मेरे पास 2 GB है प्लस 4 GB का लगाऊंगा, तो टोटल 6 GB का मैं अभी सेट करने वाला हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मेरा ये 4 GB का रैम है। देखिए 4 GB रैम लिखा हुआ है, आप अगर देख पा रहे हैं सैमसंग का मेरा ये रैम आया हुआ है। मैंने इसे फ्लिपकार्ट से ऑर्डर दिया था, तो मैं ये आज इंस्टॉल करने वाला हूँ और आप लोग भी देख लीजिए कि कैसे इंस्टॉल होता है। रैम अपग्रेड कैसे करेंगे, रैम ग्रेड अपग्रेड क्यों करना चाहिए। रैम को अपग्रेड इसलिए करें ताकि लैपटॉप का या कंप्यूटर का परफॉर्मेंस और तेज़ हो जाता है। तो अभी मैं इसको इंस्टॉल करके दिखाने वाला हूँ कि कैसे मेरा कंप्यूटर लैपटॉप जो कि स्लो था लिटिल बिट, पर इससे लगाने से मेरा और लैपटॉप का थोड़ा फास्ट हो गया। तो आप भी ये घर पे आसानी से कर सकते हैं। आप मान लीजिए आपका 2 GB है या 4 GB है, आप उसको 8 GB या मोर देन 4 GB या 2 GB आप जिसका इंस्टॉल्ड है उससे बढ़ाना चाहते हैं तो आप घर ही पे ये कर सकते हैं। आपको दुकान जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए वीडियो पे बने रहिए, देख लेंगे कैसे करके इसको इंस्टॉल किया जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले जो हमारा यहाँ पे जो स्क्रू दिख रहा है, ये आपको ये स्क्रू खोलना पड़ेगा हम लोग को, क्योंकि यहाँ पे जो दिया हुआ है ये स्लॉट, इस स्लॉट के अंदर इस केस को अगर खोलिएगा, इस केस को खोल के आप अंदर स्लॉट मिलेगा, उस स्लॉट पे आपको रैम चेंज करना होगा। तो चलिए देख लेते हैं। ये देखिए हम लोग का स्क्रू खुल चुका है। अब सबसे पहले आप स्क्रू तो खोल लिए, पर लैपटॉप का कोई भी काम करने से पहले आप एक काम कीजिएगा, उसका बैटरी को निकाल लीजिएगा, क्योंकि बैटरी से ही इसको पूरा चार्ज मिलता है। तो बैटरी रहने से उस पर इनपुट करंट रहेगा, तो आप विदाउट करंट ही आप इसको काम करना पसंद करेंगे। किसी को पसंद नहीं है शौक खाना, तो आप इसको पहले खोल लीजिए। तो ये देखिए बैटरी खोलने के लिए यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है जो कि आप प्रेस करेंगे तो ये आसानी से उठ गया। अब क्या करेंगे, इसको पकड़ के खोल देंगे। ये देखिए हम लोग का डिसमेंटल हो गया बैटरी। अब इस पर कोई करंट नहीं रहा। तो अब देखिए ये वाला जो स्क्रू खोल लिया था, अब इस स्क्रू को क्या करेंगे, इस वाले ढक्कन को, ये देखिए ये प्लेट जो है, ये प्लेट जो है, इस प्लेट को धीरे से खींचेंगे। ये देखिए खींचे, आ गया। अब इसको क्या करेंगे, अब इसको एक हाथ दे के यहाँ से उठा लेंगे। देखिए तो ये रहा। देखिए ये है हम लोग का रैम का पैनल, जो कि मेरा 2 स्लॉट दिया गया है। ये एक स्लॉट है, ये एक स्लॉट है। तो मेरा अभी इसमें 2 GB का रैम लगाया हुआ है। आपको अगर दिखाऊंगा तो देख सकते हैं। ये देखिए रैम को खोलने के लिए इस साइड थोड़ा सा प्रेस किया, इस साइड थोड़ा सा प्रेस किया, देखिए ऑटोमेटिक उड़ गया। ठीक है, तो ये मेरा अभी रैम इंस्टॉल किया हुआ है जो कि 2 GB का है। आपको अगर दिखाना चाहूँगा तो आप देख सकते हैं शायद। ये देखिए यहाँ पे 2 GB है, ये देखिए यहाँ पे 2 GB लिखा हुआ है। ठीक है, तो इसी को मैं 4 GB के साथ और अपग्रेड करूँगा ताकि टोटल में 6 GB इसको बना सकूँ। और ये देखिए
ये है यहाँ पे हार्ड डिस्क का यहाँ पे लगाया हुआ। ये भी आपको अगले वीडियो में दिखाऊंगा मैं कि हार्ड डिस्क को आप कैसे चेंज कर सकते हैं। मतलब हार्ड डिस्क अगर आपका लगाया हुआ है, HDD अगर लगाया हुआ है आपका, तो HDD से आप SSD लगा सकते हैं। जो SSD के कारण क्या होगा, SSD से आपका स्पीड और बहुत बढ़ जाएगा। तो रैम और SSD अगर चेंज करेंगे तो स्लो लैपटॉप भी बहुत फास्ट चलने लगता है। तो चलिए देखते हैं। जैसा था मैं इसको ऐसे ही इनपुट कर दूंगा। आप देखिएगा यहाँ पे स्लॉट दिया हुआ है, ये देखिए यहाँ पे ये वाला थोड़ा कट मार्क है, तो आपको आसानी होगी समझने के लिए। तो देखिए कुछ नहीं, आप देख लीजिएगा कि किधर बना हुआ है। ये वाला जिधर बना हुआ है उस साइड डालिएगा। देखिए आप इसको पुट करेंगे 45 डिग्री एंगल में। ये देखिए बस कुछ नहीं, ये लीजिए और 45 डिग्री एंगल में आप इसको बैठा दीजिए। देखिए बैठ गया। बस कुछ नहीं करना है, इसको ज़ोर से थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए। बस देखिए ये बैठ गया। तो अब चलते हैं हमारा जो नया वाला जो रैम है। ये देखिए नया वाला रैम 4 GB का रैम जो मैंने सैमसंग का बोला, तो ये रहा। देखिए आप 4 GB रैम देख सकते हैं। ये रहा देखिए 4 GB का रैम है। तो इसको चलिए इंस्टॉल कर लेते हैं। वही वाला यहाँ पे भी स्लॉट, एक्स्ट्रा स्लॉट जो मेरा दिया गया है मैं इसी पे लगाऊंगा। तो ये रहा देखिए, ऐसे कर लेंगे। ऐसा करके सेम टू सेम उसको भी ऐसे ही आप इसको 45 डिग्री एंगल में आप दिखा सकते हैं। ये देखिए मैं इसको बिठा दिया 45 डिग्री एंगल में, ये बैठ गया है। ठीक, इसको अब क्या करेंगे, तो थोड़ा सा ये देखिए बैठ गया। ठीक है, ये रहा मेरा 2 GB और ये रहा मेरा 4 GB। और ये क्या है दोस्तों, ये है हम लोग का वाईफाई का पैनल बोर्ड। ये अगर नहीं रहेगा तो वाईफाई लैपटॉप का वाईफाई काम नहीं करेगा। तो ये रहा हम लोग का 2 GB प्लस 4 GB बैठ गया। अब टोटल हो गया 6 GB। अब हम लोग इसको सेट कर लेंगे। रैम हम लोग का इंस्टॉल कर दिया गया है। अब हम लैपटॉप चला के देखेंगे, सिस्टम चला के दिखाएंगे कि ऑलरेडी हम लोग का 6 GB है या नहीं है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। तो चलिए हम लोग का अब हो गया काम। अब लगा देते हैं हम लोग का ये जो था, ये बोर्ड ये जो था हम लगा दिए इसको। ठीक है, जैसे खोले थे वैसे ही लगा दिए। इस पैनल को पहले घुसाइएगा। ये देखिए ये बैठ गया। अब इसको जस्ट हल्का सा अपने हाथों से प्रेस कर दीजिए। बस देखिए आ गया, फिट हो गया। ये देखिए फिट हो गया। ठीक है, पूरा फिट हो गया। क्या कीजिए, लेके ये वाला स्क्रू आप टाइट कर दीजिए। ये देखिए टाइट हो गया हम लोग का। जब खुलने वाला है नहीं, तो हम लोग का रैम इंस्टॉल हो गया। अब चलिए इसका बैटरी डिसमेंटल जो किए हुए थे फिर से इसको लगा देते हैं। बैटरी लगाने का सही तरीका, आजकल के लैपटॉप में तो पूरा इनबिल्ट ही आ रहा है, बैटरी भी भीतर है। पर ये मेरा तकरीबन 9 साल का पुराना लैपटॉप है, तो इसलिए पहले के टाइम पे ऐसा ही आता था। मैंने इसका लैपटॉप का बैटरी चेंज किया हूँ कुछ ही दिन पहले, जो कि नया है HP का, तो मुझे बहुत महंगा पड़ रहा था, इसलिए मैंने चलाने के लिए रागा टेक का ले लिया। अच्छा है, अच्छा दे रहा है। हार्डली 2-2.5 घंटा तो फुल चार्ज के बाद चली जा रहा है। तो चलिए इसको लगा देते हैं। ये देखिए फिट हो गया। ये देखिए बटन अपने आप इधर से इधर घिसक जाते हैं। ठीक है, तो ये देखिए अब लग गया। तो अब चलते हैं, देखते हैं इसका क्या सिस्टम 6 GB हुआ या नहीं हुआ, देख लेते हैं। चलिए तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं हम लोग का लैपटॉप 6 GB का हुआ या नहीं हुआ। हम स्टार्ट करते हैं। देखिए लैपटॉप स्टार्ट तो हो गया। देखिए दोस्तों कितना फास्ट हो गया है लैपटॉप, आप खुद देख सकते हैं। तो चलिए इसका देख लेते हैं कि सिस्टम में दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है 6 GB का। तो ये हम गए कंप्यूटर पे, क्लिक किए, राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़। ये देखिए दोस्तों इंस्टॉल्ड रैम 6 GB का दिखा रहा है।
ठीक है। तो ऐसे ही आप खुद ही बना सकते हैं। आप अपने कंप्यूटर को, आप अपने लैपटॉप को खुद ही अपग्रेड कर सकते हैं। आपको दुकान जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। यही अगर मान लीजिए आप दुकान पे ले जाते तो कम से कम पता ही है आपको कि हार्डवेयर पार्ट्स में उन लोग का छूना, अगर छू दिया, छूने से ही उन लोग का 1000 रुपया का मिनिमम चार्ज लगा देता है। तो इतना आसान काम जो आप खुद ही कर सकते हैं 2 मिनट में घर पे। तो मेरे ख्याल से अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ताकि इस प्रकार के वीडियो मैं और आपके लिए ला सकूं और आप भी आसानी से घर पे बिना कोई पैसे के आप आसानी से काम कर सकते हैं। देखिए कंप्यूटर कितना तेज़ हो गया। मेरा बहुत लैपटॉप स्लो था, 2 GB में, लैपटॉप बहुत ही फास्ट हो गया अभी। देखिए चुटकी में खुल जा रहा है एकदम। देखिए कितना फास्ट हो गया है, कितना जल्दी ओपन हो रहा है। देखिए प्रोसेस कितना फास्ट दे रहा है इसका। देखिए फिल्म हो रहा है ऐप जैसे। मैं इसको खोल रहा हूँ, जो कि एक हेवी सॉफ्टवेयर होता है, आप लोग की पता है। ये सॉफ्टवेयर से मैं अपना वीडियोस का एडिटिंग करता हूँ, जो कि आप लोग देख पाते हैं। तो देखिए कितनी आसानी से खुल रहा है। देखिए कितना जल्दी से खुल गया। देखिए ठीक है दोस्तों, तो बने रहिए मेरे साथ, बहुत ज़्यादा प्यार दीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए इस वीडियो को। बाकी जो सब कुछ वीडियो है उस सबको भी शेयर कीजिए, ताकि औरों को भी हेल्प हो सके इसको। तो ठीक है, चलते हैं, अगले वीडियो पे मिलेंगे फिर से।